एक बगीचे में एक कबूतर चेरी खाते ही पत्थर बन गया। पास खड़ी गिलहरी ने जादुई रिमोट का बटन दबाकर उसे वापस जीवित कर दिया। गिलहरी ने दूसरे कबूतरों को भी बचाना चाहा, लेकिन वे इतने लालची थे कि बार बार चेरी खाते और फिर से पत्थर बन जाते। गिलहरी उन्हें बचाने की कोशिश में जुटी थी, तभी अचानक एक चेरी उसके अपने मुंह में गिर गई और वो भी पत्थर बन गई। धूप में रिमोट का लाल बटन चेरी की तरह चमक रहा था। एक कबूतर उसे खाने बढ़ा, पर तभी उसे असली चेरी दिखी और वो उसे खा गया, जिससे बाकी बचे जानवर भी पत्थर हो गए। तभी पेड़ से एक चेरी गिरी, जिससे डोमिनोज की तरह पत्थर बने कबूतर एक दूसरे पर गिरने लगे। इस हलचल में गिलहरी का शरीर रिमोट से टकरा गया और सब जादुई रूप से ठीक हो गए। अब सिर्फ एक आखिरी चेरी बची थी। गिलहरी उसे उठाकर तेजी से भागी और दूर फेंक दिया, पर बदकिस्मती से वो चेरी एक बूढ़े आदमी के केक पर जा गिरी और उसे खाते ही वह बूढ़ा आदमी भी पत्थर बन गया।